मैं आप सबसे यही रिक्वेस्ट करूँगा, कोई भी चीज़ अगर आप परचेज़ करना चाहते हो तो उसकी थोड़ा-सा रिव्यू चेक कर लो। और ये आपको अमेज़न में रिव्यू अच्छी रिव्यू मिल जाएगा। देखो, ये लुक दिखने में बहुत बढ़िया है, इसकी रिव्यू थोड़ा-सा डाउन है। बाकी इसकी क्वालिटी, इसकी सर्विस बहुत बढ़िया है और कूलिंग फीचर्स भी बहुत बढ़िया है। लुक के बारे में बात करें, वो भी बहुत बढ़िया है। इसकी डिटेल्स लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए। डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी रिव्यू, इसकी डिटेल्स, ये आप ईएमआई परचेज़ कर सकते हो या फिर इसकी प्राइस, सब कुछ डिटेल्स दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन।